स्वादिष्ट लौकी का रायता बनाने के लिए सबसे पहले लौकी को अच्छी तरह से धोकर छोटे-छोटे टुकड़ों में काटने के बाद लौकी को कद्दूकस कर लेंगे। उसके बाद लौकी को थोड़ा-सा पानी डालकर नरम होने तक पका लेंगे और पक जाने के बाद सारा पानी निथार देंगे। लौकी को ठंडा होने के लिए रख देंगे। और यहाँ पर 1 कटोरी दही को अच्छी तरह से फेंट देंगे। उसके बाद ऐड करेंगे लौकी, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, भुना हुआ जीरा पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्तियाँ अच्छी तरह से मिक्स करके फेंट लेंगे। स्वादिष्ट लौकी का रायता बनकर तैयार है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।